हिचकी आ रही है गाइस मम्मा को। अजीब हिचकी आ रही है यार मम्मा। ऐसी हिचकी आ रही है। गाइस मम्मा को हिचकी आनी स्टार्ट हो गई है रात में। जस्ट लाइव के बाद गाइस हिचकी आ रही है। अब लाइव के बाद कौन याद कर रहा होगा? ये कुछ ज्यादा लंबी हिचकी नहीं थी। बहुत लंबी थी। पता ना आज क्यों इतनी हिचकी आ रही है। हम दोनों को भी बहुत हिचकी आ रही है आज मम्मा मेरे को तो बहुत टेंशन ही है हिचकी। ऐसा लग रहा है ढक्कन से हिचकी आ रही है। Shit. ये कभी ला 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 ला। कुछ कहना चाहोगी माँ? मेरा पेट दुख रहा है। मेरे हिचकी का कुछ इलाज करो, कुछ दो मुझे हिचकी शांत करने के लिए। पानी मैं पानी अभी पी के आई हूँ, मेरा पेट फुल हो रहा है। मान भी मेरे लिए पानी ले आए इतने। रुक जाओ, एक काम कर रही हूँ। क्या मेरे सर पे पूछ। गाइस कल मैं रखूंगी फास्ट। छोड़ दे छोड़ दे, अम्मी मत कर। हट जाइए, मैंने कहा हट जाइए बिल्कुल। चल नाक मोटी है तुम्हारी। नाक मोटी है तुम्हारी।
कुछ पढ़ पढ़ लो। लो। हाँ। ये मिरर इमेज बन रही है। मानवी अपना बचाव करना, कॉपी करने में बचाव करना था। माँ बोलेंगी मानवी पागल है, मानवी बोलेगी मानवी पागल है। नहीं इधर को करना है, हाँ, मेरे को। मानवी तो मिरर इमेज बन ले, अपोजिट कर ले जो माँ करेंगी। चलो इनके सामने बैठ जाती है, वही काम करूंगी। चलो बैठ, बन गई है इनकी मेरे इमेज। बस ये लास्ट है हिचकी व्लॉग, और नहीं बनाऊंगी। तो गाइस इसके अलावा कोई और हिचकी व्लॉग नहीं आने वाला है, इसलिए आप हिचकी की प्रार्थना करना छोड़ दें। ये लास्ट है हिचकी व्लॉग। आँख में ठीक है इस वाली। कोई तो मुझे इतना कंटिन्यू याद कर रहा है। ये भाई और बहुत पिटेंगी। बदला लेती है। भाई पता, मैंने तो खिला पिला के इसलिए पाल लिया, मुझे मार नहीं। अच्छा प्यार करूंगा। बस अब तो आप नहीं कर पाओगे। नहीं कर पाऊंगी। हाँ हाँ छूट गया ना। गया ना। कॉपी करना। बदला लिए बिना नहीं रह सकती ये बदला ले रही, मुझे बदला ले पता है। रही, मुझे पता है। लड़ाकू एकदम। पता ना लगता ही नहीं है मुझे कि ये मेरे बच्चे हैं। अरे ऐसे मत बोलना। अरे ये बच्चे हैं। मानवी का तो पता भी नहीं बच्ची है कि नहीं।
मैं ये तो बच्ची दादी अम्मा बनी रहती है। आप हो दादी। ओह ज्यादा नहीं। दादा, आई मीन दादा हो, दादी नहीं हो। अभी आगे इसके लिए नहीं हैं? इस बार के हिचकी व्लॉग में मैंने कैमरा इतना इस बार के हिचकी व्लॉग में मैंने कैमरा इतना हिलाया है, तो एडिटर भैया प्लीज उसे कट कर देना। मतलब सही में मैंने स्क्रीन पूरी 0 पॉइंट देखने वाले खुद कट कर देंगे। माँ, मैंने 1.7x पे क्रॉप कर रखा है और गलती से मैंने 0.5x तक कर दिया था छोटा। गलती से एक क्लिक हो गया स्क्रीन पे। It's okay. It's okay. तो एडिटर भैया को तो कट करनी पड़ेगी। अब वो एडिटर भैया हमें ही बनना है, अलग बात है। पे ध्यान रखना होगा, क्या पता दोबारा छठा पड़ जाए। मैं तो आपको मार भी नहीं सकती, वरना छोटों से पिटना पड़ेगा। ये बच्चे हैं मेरे मेरे। बच्चे हैं हमें। यार ये क्या कर रही है मानवी? ये पक्का वीडियो खत्म होने के बाद पिटने वाली है। बस रियली में बुरा मत मानना। पूरी आवाज आ रही होगी कैमरा में। ठोकूंगी। ठोकूंगी। हाँ बहुत हो गई। तकड़ा सा। कौन तकड़ा मारा है? ऐसा मारा। हाँ, बात तो ध्यान रखूंगी। अब मार ना देंगे मेरे को। एक के बदले कई मारे, नकल खत्म हो गया। हो गया। ये है हमारी माता श्री, ये है मानवी मैडम, ये है नकल करने वाली। इतनी नकल करती है, पता नहीं किस किस की नकल करके नकली बन चुकी है। मानवी हैशटैग नकली। वो अलग बात है, कैमरा तो हिल जाएगा, इस वजह से नहीं मार सकती। एक हिचकी आएगी अब लास्ट की। अब लास्ट की। ना अभी एक और आएगी। एक और आएगी। अभी रुकी है मेरे यहाँ पे। मेरी यहाँ पे। गले में एक हिचकी रुकी है। अभी आएंगी। भी आएंगी। आप अभी देखते देखते थके नहीं है? बता देना। जहाँ पे भी थक जाओ वहीं बता देना कि हम तो बस इससे ज्यादा नहीं देख सकते। भैया मैं थक गया, एडिटर भैया कट कर दो। नहीं अभी नहीं कट करना। आज पूरी हिचकी वीडियो बननी चाहिए। कहाँ तक मैं एक काम करूँ, इस वीडियो को 2x स्पीड पे कर दूं? क्यों? वाह, बना के मजेदार रहेगा। एक दो हिचकी जैसे आ रही है ना, रुक रुक कैसे आएगा। इतनी स्पीड में जाएगा। नहीं बेटा कुछ मत करो। मत करो। जो रियल है वही अपलोड करो। ठीक है। कोई एडिटिंग नहीं। कोई एडिटिंग नहीं। ये मानवी पक्का बेटी। खत्म। आएगी अभी। आएगी अभी। आएगी अभी। एक दो और आने की बची है पर बंद होने वाली है। बंद होने वाली है। स्टार्ट है।
कितनी बाकी है? ज्यादा खा लिया क्या आज? What problems can we have from smoke? मानवी We तुम can have problems like coughing, nausea, headache, and diseases related to lungs. We can have from smoke coming out of vehicle. समझे guys? इस वजह से हमेशा जब भी कहीं जाओ ना इंजन ऑफ कर दिया करो ताकि धुआं ना निकले। जाएंगे कैसे? जाएंगे कैसे? स्मोक ना निकले मतलब अरे तो जाएंगे कैसे? जब भी कहीं रेड लाइट हो तब अपना मतलब इंजन स्विच ऑफ कर दिया करें। जब कहीं जाओ तो इंजन ऑफ कर दो गाड़ी। स्टेट ऑफ इंडिया हैव ऑयल लाफिंग नॉट बात करते हुए नो हंसना है। ओके ओके in which oil field in Assam, Gujarat and coastal areas of Maharashtra and Andhra Pradesh. कितनी हिचके आएंगे मुझे? पानी पी लो। लाओ मानवी ला पाएगी। ये मैं तो दोबारा से शुरू हो गई। यार पानी ना पी सकती। मैंने अभी कुछ ऐसा खाया कि पानी नहीं पी सकती। उसके ऊपर पपीता खाया थोड़ा सा। आऊं कुछ छोड़ दो। यहाँ पे ऐसे कर लो रुक जाएंगे। अरे बस 1 मिनट ऐसे लगा लो। अच्छा या फिर जाते हैं सांस ऐसे? रोक लो थोड़ी देर। हाँ मैंने रोक लिया। सांस रोक लो थोड़ी देर। मुंह बंद रखो। मुंह की तरह से बंद रखो। गहरे गहरे सांस लो। फिर मम्मा भी लगी। मुझे लग रहा है हिचकी व्लॉग का कॉमेडी व्लॉग ज्यादा ही है। अब हमारा नेट भी नहीं है जो हम लाइव आ जाते। धत और ये हिचकी बंद होने वाली नहीं है। तभी 15 मिनट हो गए होंगे। हाँ 18 मिनट। अरे 18 मिनट से हो गई है वीडियो बनते को। उससे पहले से हिचकी आ रही हैं। 20 लगा लो। अभी भी आ रही है। ऐसा क्यों लग रहा है मेरे को हिचकी आने वाली है? तू प्लीज ये मत कह देते ना भगवान। दिन में तीसरी कार गाइस हिचकी आएगी मेरे को। अब आने लग गई है। बहुत दुख हो रहा है गाइस। मैं जा रही हूँ पानी पीने। आने लग गई। हाँ तीसरी कार। दोनों एक साथ बैठो। ये तो आप जानबूझ कर रही है। नहीं मुंह बंद करो। जानबूझ के जानबूझ के की है। पकड़ी गई। जानबूझ के कर दिया। इतनी बॉडी नहीं हिलती है मुंह बंद करके। ये यहाँ पे खटर खटर सी होती है। अरे ये बताओ ऐसा कौन सा प्रोसेस है भाई? ऐसा क्या होता है गले में ऊपर नीचे जो हिचकी आती है? वही तो। इतनी हिचकी आ रही है मुझे। अब मैं सिर्फ मम्मा की बातें कॉपी करूंगी। एक्शंस कॉपी नहीं करूंगी वरना कैसा मार खा जाऊं। ये पक्का पिटेगी वीडियो के बाद। पता है मानवी अभी क्या रिक्वेस्ट कर रही थी? पिटूंगी तो नहीं ना वीडियो के बाद? अरे तो गाइस को भी तो पता चलना चाहिए। डर खौफ। गो हाय रे मेरी मोटो। ये पक्का पिट जाएगी। कुछ काम कर लो, पढ़ लो, टाइम पास मत करो। चलो बहुत देर हो गई है। लाओ बंद करो। मेरी हिचकी बंद नहीं हो रही है। बंद कर दो, मुझे नींद